किसान के पास एक केले का पेड़ होता है, उसमें फल नहीं आते थे, तो कबूतर और किसान मिलकर एक दवाई उस पेड़ में डालते हैं। देखते ही देखते केले का पेड़ फलों से भर जाता है और हजारों केले गिरने लगते हैं। अब किसान बाजार में केले बेचकर अमीर हो जाता है, लेकिन केले बढ़ना बंद नहीं हुए। पूरा खेत और घर केलों से भर गया। किसान परेशान हो गया और फिर केले रोकने वाली दवाई डाल देता है और बेचारा किसान रोने लगता है। फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।